हे गाइस, वेलकम टू यू माय न्यू पेंटिंग। सो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही सिंपल सा लेकिन एक बहुत ही शानदार सा एक विलेज सीनरी पेंटिंग करके दिखाऊंगा। तो गाइस, आज का जो पेंटिंग होगा उसमें दो घर होगा, एक बहुत ही शानदार सा एक रास्ता होगा और इस रास्ते के साइड में एक बड़ा सा एक पेड़ होगा। ठीक है, एक बहुत ही डिटेल में उस पेड़ को मैं पेंट करूँगा। ठीक है, तो गाइस एक बहुत ही सिंपल सा पेंटिंग है, इसीलिए आप अगर पेंटिंग सिंपल तरीके से पेंटिंग सीखना चाहते हैं तो ये जो वीडियो है इसको आप शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए। मैं स्टेप बाय स्टेप इस पेंटिंग को कर रहा हूँ। ठीक है, बहुत ही सिंपल एक पेंटिंग है। सो गाइस देखिए, सबसे पहले मैं स्काई का जो कलर है, जो स्काई ब्लू कलर है, उसको मैं दे रहा हूँ। तो ये जो स्काई ब्लू कलर है, ये जो पर्शियन ब्लू है उसके साथ मैंने वाइट कलर मिला दिया है, जिससे कि हमारा ये जो स्काई ब्लू कलर है ये बन गया है। ठीक है, तो स्काई ब्लू कलर देने के बाद अभी देखिए सबसे दूर में जो दूर का जो पेड़ है वो सब पेड़ में यहाँ पे पेंट कर रहा हूँ। उस दूर के पेड़ को पेंट करने के लिए मैं जो डीप ग्रीन कलर है उस डीप ग्रीन कलर के साथ थोड़ा सा वाइट कलर मिला लिया है। ठीक है, वाइट और थोड़ा सा ब्लू कलर। ओके, और उस दूर के जो पेड़ है उसको मैं देखिए लाइट ग्रीन कलर से हाईलाइट कर रहा हूँ और दूर का जो पेड़ है वो पेंटिंग करना हो गया है। अभी हमारे ये जो गांव में जो घास है नीचे का, उस घास को मैं यहाँ पे पेंट कर रहा हूँ। ठीक है, तो कुछ इस तरीके से मैं स्टेप बाय स्टेप में आज का ये जो पेंटिंग है, जो सीनरी है, विलेज सीनरी, ये मैं पेंट करूँगा। ठीक है, और इस पेंटिंग में मैं जो कलर यूज़ कर रहा हूँ और जिस पेंटिंग बोर्ड के ऊपर मैं आज का जो पेंटिंग में कर रहा हूँ, आप लोगों ने उसके बारे में शायद जानते ही होंगे, लेकिन जिन लोग नहीं जानते हैं उसके लिए मैं एक बार बता दूँ कि ये जो कलर है इसका नाम है अर्थ कलर, जिसको हम पाउडर कलर भी बोलते हैं। ठीक है, और ये जो पेंटिंग बोर्ड है ये एक तरह का होममेड पेंटिंग बोर्ड है, जिसको मैं अपने घर में मेरे हाथों से बनाता हूँ, बहुत ही चीपेस्ट तरीके से। ठीक है, तो आप भी अगर जानना चाहते हैं इस कलर के बारे में और मेरे इस पेंटिंग बोर्ड के बारे में, तो उसके लिए मैंने दो अलग से वीडियो बनाया हुआ है, एक मेरे इस कलर के बारे में और दूसरा है इस पेंटिंग बोर्ड के बारे में। ठीक है, मैं किस तरीके से मैं अपने घर में इस पेंटिंग बोर्ड को बनाता हूँ और ये जो कलर है ये क्या है, कौन सा कलर है, कैसा है, मतलब सब कुछ इन्फॉर्मेशन मैंने उस वीडियो के अंदर दे रखा है और उन दोनों वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर भी दे रखा है। ठीक है, तो आप जाके एक बार ज़रूर देखिए अगर आप जानना चाहते हैं तो। ठीक है, तो गैस अभी चलिए मैं स्टेप बाय स्टेप इस पेंटिंग को करता हूँ, आप भी देखते रहिए अगर आप बहुत ही सिंपल तरीके से पेंटिंग सीखना चाहते हैं तो। ठीक है, तो गैस मिलते हैं आपसे वीडियो का एंड में, तब तक वीडियो को देखते रहिए, कहीं मत जाइए।
सो गाइज यही थी हमारी आज की पेंटिंग, एक बहुत ही खूबसूरत एक विलेज सीनरी पेंटिंग। सो गाइज आई होप आप सबको आज की ये पेंटिंग बहुत ही अच्छी लगी होगी। अगर आपको आज की ये पेंटिंग अच्छी लगी हो तो प्लीज़ गाइज इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपने अभी तक मेरे को इंस्टाग्राम, ट्विटर और फेसबुक पे फॉलो नहीं किया है तो गाइज ज़रूर मेरे को इन सब में फॉलो कर लीजिए। इन सारे सोशल मीडिया के लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दे रखा है। सो गाइज आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।